हाय दोस्तों, नमस्कार। शंकर इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आप सभी को हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोग के सामने मैं एक नोकिया मोबाइल लेकर आया हूं। देखिए, इसमें बिल्कुल प्रिंट उखड़ चुका है, जो कि जहां चार्जिंग कनेक्टर लगाया जाता है, एक भी इसमें सिस्टम नहीं कोई बन पा रहा कि मैं इसमें नया लगाऊं कैसे। तो देखिए, क्योंकि इसमें छेद भी नहीं है, होल भी नहीं है इस प्लेट में, और कैसे इसको लगाया जाएगा। तो आज मैं इसमें नया सिस्टम बनाऊंगा, नया ट्रिक लगाऊंगा। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों, आप लोगों के सामने देखिए, पूरी तरह से मैं उलट फेर करके दिखा दे रहा हूँ। प्लेट ये बिल्कुल आगे पीछे जो आगे हिस्सा का होता है, देखिए इसमें कैसे लगाया जाएगा, क्योंकि एक भी इसमें सिस्टम नहीं बन पा रहा कि इसको कैसे लगाया जाए। लेकिन देखिए, मैं ऐसे व्यवस्था बनाऊंगा। वीडियो को मेरा फुल देखिएगा, फुल वॉच कीजिएगा, तभी आपको अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो देखिए मैं क्या कर रहा हूँ आपके सामने। ये देखिए, मेरे पास ये टेप है। ऐसा टेप देखिए, एक कपड़ा वाला टेप है, जो इसको मैं लगाने जा रहा हूँ। यहाँ पे मैं कपड़ा वाला टेप लगाऊंगा और ऐसे सेट करूंगा, बिल्कुल जहाँ चार्जिंग कनेक्टर लगाया जाता है उतने ही दूर मैं इसको लगा रहा हूँ, इस टेप को, और वहीं पे चिपका दे रहा हूँ जहाँ प्रिंट उखड़ चुका है। मैं फालतू जगह नहीं लगाऊंगा, अन्य जगह नहीं लगाऊंगा। जहाँ इसका प्रिंट नहीं है वहीं पे मैं लगा रहा हूँ। दोस्तों, एक ही बार ये टेप लगेगा, दोबारा नहीं लग सकता है। जब दोबारा इसको लगाना पड़ेगा तो कुछ अलग हिसाब करना पड़ेगा दोस्तों। तो जो फालतू जो अलग अलग जो दिखाई दे रहा है, इसको मैं हटा दूंगा, क्योंकि चारों कोण मुझे बराबर करना है टेप का, काट करके, कटिंग करके। और ये देखिए चार्जिंग कनेक्टर है ये। अब इसको मैं क्या करूँगा, पहले इसको देख लीजिए सही से कि ये इसमें खूंटी है, दोनों साइड से खूंटी बना हुआ है। ये दो खूंटी का है ये चार्जिंग कनेक्टर। तो ये इसको मैं कटिंग नहीं करूँगा खूंटी को, इस खूंटी को मैं सीधा कर रहा हूँ, सीधा, बिल्कुल सीधा। बिल्कुल सीधा कर लूँगा। इसके बाद में बिल्कुल सैंपल बराबर में रहे, ज़्यादा ना ऊपर हो ना ज़्यादा नीचे हो, सिंपल बराबर हो, ताकि उस प्लेट पे जाकर आसानी से ये बैठ जाए उस पर। तो दोस्तों, थोड़ा सामान इधर उधर करना पड़ता है, थोड़ा इसमें लेट लग ही जाएगा, क्योंकि सेटिंग करने में थोड़ा समय लगता है कोई चीज़। और यहाँ पे देखिए, जो मेरे पास जो फालतू जो यहाँ टेप लगा हुआ है, इसको मैं हटा दे रहा हूँ, क्योंकि ये जब दोबारा उखाड़ेंगे ना तो जल्दी उखड़ेगा नहीं। ये मैं ऐसा सिस्टम बनाऊंगा इसको कि जब दोबारा इसको उखाड़ना होगा तब उखड़ नहीं सकता जल्दी ये। तो इसको मैं बिल्कुल बराबर कर दे रहा हूँ चारों ओर से। जितना इसका चार्जिंग कनेक्टर जगह बनाएगा उतना ही उसका मैं इसको चिपकाऊंगा, ज़्यादा नहीं लूँगा। तो अब मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा भी ज़्यादा है, थोड़ा सा इसको मैं कटिंग करूँ, ताकि अभी इसको मैं जहाँ पिन का जोड़निंग होगा वहाँ पिन भी मुझे चेक करना है कि इसका देखिए प्रिंट बिल्कुल उखड़ चुका है। जो कि जो चार्जिंग कनेक्टर का जो 5 वोल्टेज जाता है अंदर, इसका लाइन भी उखड़ चुका है, लाइन भी नहीं दिखाई दे रहा है। तो हल्का सा लाइन दिखाई दे रहा है। तो पहले मैं इसको चेक करूँगा कि यहाँ इसका लाइन कौन है, क्योंकि बिना लाइन के मुझे मालूम नहीं होगा कि कहाँ मैं इसका टाका जोड़ूंगा, कहाँ इसका सोल्डरिंग करूँगा। तो मैं पहले इसको चेक कर लूँगा कि कौन सी जगह है ये। तो यहाँ पे देखिए, ये बता रहा है कि यही थोड़ा सा दिखाई दे रहा है। यहाँ मीटर बता रहा है कंटिन्यूटी की कुछ 1.526 बता रहा है। तो इसका यही पॉइंट है। तो लेकिन यहाँ से मैं नहीं जोड़ूंगा, क्योंकि यहाँ मैं जोड़ूंगा
तो ये कपड़ा जल जाएगा। तो यहाँ पर सिर्फ मुझे ऐसे इसको फिर से बंद कर देना है इसको। अब ये जो इसमें क्या करूँगा, जो चार्जिंग कनेक्टर है, तो चार्जिंग कनेक्टर के सीधे में जो माइनस और प्लस 5 वोल्टेज करंट इसके अंदर जाता है, उसी पिन पे मैं सीधे सोल्डरिंग करूँगा। सिर्फ जंपर वायर का सोल्डरिंग करूँगा। तो इस पिन को मैं पकड़ लिया ताकि इधर उधर ना होने पाए। थोड़ा इधर उधर हो जा रहा है। दोस्तों, छोटा महीन काम बनाने में वीडियो बड़ा समय लगता है, सब कुछ ख्याल करना पड़ता है। थोड़ा वीडियो लंबा हो जाता है, इसके लिए सॉरी। दोस्तों, यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा इस वीडियो पे दोस्तों, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए ही बनाया हूँ। और ये देखिए, इसका जो पेंट है, इसका पेंट मैं हटा रहा हूँ ताकि ये पेंट जब तक रहेगा सोल्डरिंग नहीं होगा, टाका नहीं लग सकता है। तो दोनों साइड के कटिंग करके पेंट को हटाना ही पड़ेगा, तभी होगा ये। तो मैं लगा चुका हूँ, समझिए। इसका जो लाइनिंग है, यहाँ पे इसका लाइनिंग है, क्योंकि वही लाइनिंग है दोस्तों जहाँ मैं वही लाइनिंग था उसमें जोड़ दिया। अब एक देखिए, जहाँ 5 वोल्टेज सप्लाई जाता है इस कैपेसिटर पे, 5 वोल्ट सप्लाई जाता है दोस्तों यहाँ पे कैपेसिटर पे। तो वही लाइनिंग से मैं अटैच करके जोड़ दिया, और माइनस प्लस को मैंने देख करके जोड़ दिया ताकि कहीं इसमें उल्टा ना होने पाए। लेकिन यहाँ दोस्तों थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि पहले इसको मैं जोड़ूंगा नहीं पहले, क्योंकि थोड़ा इधर उधर हो जाएगा ना, दोबारा उखड़ेगा नहीं ये। इसलिए पहले इसको क्या करें, पहले इसको मैं बॉडी में सेट कर ले रहा हूँ ताकि अपना ये जगह कहाँ है कवर कर रहा है। क्योंकि जगह अपना कवर कर लेगा, उतना ही जगह पर इसको मैं सेट कर दूंगा इसको। तो पहले मैं जगह को सेट कर रहा हूँ चिमटी से पकड़ करके, ताकि ये जगह सेट हो जाए। लेकिन थोड़ा सा मिस्टेक हो जाएगा, इधर उधर हो जाएगा तो ये पकड़ेगा नहीं। तो देखिए मैं क्या करूँगा, बिल्कुल बीचों बीच इसको करके चिमटी से पकड़ लिया यहाँ पे। अब यहीं पे इसको पकड़ लिया, बिल्कुल इधर उधर नहीं होगा ये। अब यहीं पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं तुरंती का प्रयोग करूँगा दोस्तों। तुरंती लगाने से पहले बड़ा ध्यान देना पड़ेगा कि तुरंती चार्जिंग कनेक्टर पर नहीं लगना चाहिए। चार्जिंग कनेक्टर पर लगा तुरंती तो चार्जिंग कनेक्टर भी ख़राब हो जाएगा। तो जहाँ इसका कपड़ा लगा हुआ था, टेप वाला कपड़ा, तो जहाँ टेप लगाया था वहीं पे, सिर्फ वहीं पे लगाना है तुरंती। एक कपड़ा बिल्कुल चारों तरफ खुद ये तुरंती को फैला देगा ये बिल्कुल चिपक जाएगा ये दोबारा उखड़ नहीं सकता दोस्तों। ये थोड़ा मैं इसको हीटिंग कर देता ताकि जल्दी सेट हो जाएगा, जल्दी पकड़ ले इसको। अब ये दोबारा नहीं उखड़ेगा, दोबारा उखड़ नहीं सकता दोस्तों ये। अब ये देखिए बिल्कुल ये सेट हो जाएगा, ये बिल्कुल, ये देखिए बिल्कुल सेट हो गया है। अब मैं इसको बॉडी में सेट कर दे रहा हूँ, इसको बॉडी में लगा दे रहा हूँ। इसके बाद मैं इसको चेक करूँगा कि ये क्या चार्जिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तार भी ध्यान देना पड़ेगा दोस्तों, तार इधर उधर ना होने पाए। अब मैं इसको चार्जिंग पिन लगा दिया हूँ। देखिए दोस्तों, चार्ज ये होने लगा, ये चार्जिंग होने लगा है अब।